नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एसपी रियल टिप्स में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप इंस्टाग्राम ऐप से ही इंस्टाग्राम रील वीडियो अपनी गैलरी में डाउनलोड करते हैं तो दोस्तों डाउनलोड तो हो जाती है रील्स वीडियो, लेकिन उस रील्स वीडियो में साउंड म्यूजिक सुनाई नहीं देता, ओनली वीडियो ही प्ले होता है। तो दोस्तों इस कंडीशन में मैं आपको इस वीडियो में ऐसे दो तरीके बताऊँगा। अगर आप इन दोनों तरीक़ों को फॉलो करेंगे तो दोस्तों आप 100% अपनी गैलरी में विद म्यूजिक के साथ रील वीडियो को डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों फर्स्ट तरीका जो है, जो आप अपने इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लीजिए और उसके बाद आप इस रील के सेक्शन पे क्लिक करिए और यहाँ से आप जो भी रील्स वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हैं अपनी गैलरी में, सिंपली आप जो पहले प्रोसेस अपनाते थे सेम वही करिए। तो चलिए हम यहाँ से इसी रील्स वीडियो को अपनी गैलरी में शेयर कर लेते हैं। तो शेयर करने के लिए आपको यहाँ पर साइड में कुछ ऑप्शन मिलते हैं। तो थर्ड नंबर पर यहाँ पर शेयर का ऑप्शन मिलता है, तो हम इस शेयर के बटन पर क्लिक करके ऐड रील टू योर स्टोरी कर देते हैं, यानी इस रील को हम अपने स्टोरी में ऐड कर देंगे। तो चलिए ये स्टोरी में हमारी रील्स वीडियो ऐड हो गई है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इस रील्स वीडियो को थोड़ा सा जूम कर देना है, बड़ा कर देना है, ताकि हम इस रील्स वीडियो को जब भी डाउनलोड करें तो ये फुल साइज़ में डाउनलोड हो। तो दोस्तों इतना तो आप भी कर लेते होंगे, लेकिन फिर आप इस 3 डॉट पे क्लिक करके इस सेव के बटन पे क्लिक करके जैसे ही रील्स वीडियो को गैलरी में सेव करते हैं तो साउंड सुनाई नहीं देता। तो दोस्तों इसके लिए आप क्या गलती कर रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको कुछ साइड में ऑप्शन भी दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट में आपको दोस्तों एक म्यूजिक का ऑप्शन, एक स्पीकर टाइप का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर ये स्पीकर का ऑप्शन यहाँ से बंद है, मैंने ये अभी बंद कर दिया। अगर इस तरह से आपका स्पीकर बंद है तो दोस्तों आपको इस स्पीकर पे क्लिक करके इसको ऑन कर देना है और उसके बाद इस 3 डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करके इस रील्स वीडियो को यहाँ से सेव कर लेना है। तो दोस्तों ऐसा करने से आपकी रील्स वीडियो विद म्यूजिक के साथ आपकी गैलरी में डाउनलोड हो जाएगी। अगर दोस्तों फिर भी आपकी म्यूजिक के साथ रील्स वीडियो डाउनलोड नहीं हो रही है तो दोस्तों मैं आपको एक नया तरीका बताऊंगा, जिसमें आपको 100% आपकी रील्स वीडियो डाउनलोड हो जाएगी। तो दोस्तों आप फर्स्ट तरीका ये अपना के देखिए। अगर फिर भी नहीं हो रही है तो मैं आपको एक नया तरीका बताऊंगा। दूसरा तरीका के लिए आपको क्या करना है, आपको दोबारा से अपनी उसी रील्स के सेक्शन में आ जाना है। तो यहाँ से आप जो भी रील्स वीडियो डाउनलोड करना चाहें सिंपली उसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ से चलिए मैंने यहाँ से एक रील्स वीडियो सेलेक्ट कर लिया। अब हम इसको क्या करेंगे दोस्तों, साइड में आपको फिर से यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहा है। 4th नंबर पर यहाँ पर आप दोस्तों आपको एक 3 डॉट का ऑप्शन मिल रहा है। सिंपली इस 3 डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ पर आपको शेयर टू का ऑप्शन मिलता है। सिंपली इस शेयर टू के ऑप्शन पे क्लिक करिए और आप इस रील्स वीडियो का लिंक को कॉपी कर लीजिए। तो चलिए मैं यहाँ से इस रील का लिंक कॉपी कर लिया है। उसके बाद हम इंस्टाग्राम को बिल्कुल क्लोज कर देंगे, यानी अब हमें इंस्टाग्राम की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद दोस्तों आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं, क्रोम ब्राउज़र, गूगल ब्राउज़र, सिंपली उस ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए और अपनी गूगल ब्राउज़र में सिंपली आपको टाइप करना है इंस्टाग्राम रील्स डाउनलोड। बस इतना लिखकर आपको सर्च कर देना है। यहाँ पर जो फर्स्ट में आपको जो साइट दिखेगी सिंपली आपको उस साइट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस साइट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको वो लिंक यहाँ पर पेस्ट कर देना है, जो अभी हमने इंस्टाग्राम रील का लिंक कॉपी किया था, और उसके बाद हम इस डाउनलोड के बटन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने से दोस्तों थोड़ा सा वेटिंग होगा, उसके बाद वो रील यहाँ पर शो हो जाएगी और यहाँ पर जैसी वो रील शो हो जाएगी उसके बाद जस्ट नीचे आपको डाउनलोड का बटन भी शो हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने इस रील का लिंक कॉपी किया था, जस्ट इस रील के जस्ट नीचे आपको डाउनलोड भी दिख रहा है। सिंपली इस डाउनलोड के बटन पे क्लिक कर दीजिए। इतना करने के बाद दोस्तों ये रील्स वीडियो यहाँ पर हमारी डाउनलोड भी होना स्टार्ट हो गई है। और जैसे ही हम इस रील्स वीडियो पे इस डाउनलोड बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारी रील्स वीडियो डाउनलोड होना स्टार्ट हो गई है। तो दोस्तों आप अगर इंस्टाग्राम ऐप से रील्स वीडियो में साउंड नहीं आ रहा है तो दोस्तों आप ये तरीका भी अपना सकते हैं। इसमें भी दोस्तों आपको 5-7 सेकंड ही लगेगा। तो यहाँ पर हमारी जैसी ये रील्स वीडियो कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद दोस्तों आप विद म्यूजिक के साथ फुल HD में रील्स वीडियो को अपनी गैलरी में सेव कर पाएंगे। तो चलिए ये हमारी रील्स वीडियो डाउनलोड हो गई है, उसके बाद हम इसको प्ले करके भी दिखाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हमारी वो रील्स वीडियो डाउनलोड हो चुकी है। तो चलिए हम इस पे प्ले करते हैं और हम उसके बाद इस रील्स वीडियो को अब चाहे जो भी हो पर सफर की शुरुआत अब मैं अकेला ही
तो दोस्तों इसी तरह से आप भी इंस्टाग्राम रील्स को फुल HD में विद म्यूजिक के साथ डाउनलोड कर सकते हैं। हाँ, फिर भी अगर कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा। तो दोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही। और हाँ, अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि इसी तरह की नई नई इंटरेस्टिंग वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती है। तो दोस्तों मिलते इसी तरह की नई नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।